हेलो गाइस, वेलकम अगेन टू ऑनलाइन इंडिया। गाइस, आज हम देखने जा रहे हैं महिंद्रा एक्सयूवी 500 का एफएटीसी प्लेट। एफएटीसी प्लेट मतलब फुली ऑटोमेटिक टेम्परेचर कंट्रोल यूनिट। ये महिंद्रा के एसी टेम्परेचर को कंट्रोल करता है, जो कि मेरी गाड़ी में डैमेज हो चुका है और मैंने उसको रिप्लेस करके नया लगवा लिया है। ये एक स्पेयर पार्ट से हो गया था, तो मैंने इसको अपने पास बुला लिया है। जैसा कि हम देख रहे हैं, ये अपनी जगह से हिल चुका है। मैं आगे बटन प्रेस कर रहा हूं तो पीछे इसकी प्लेट हिल रही है और इसके जो बटन्स है, कोई भी बटन काम नहीं कर रहे हैं। प्रेस करने पर जो इसमें से साउंड आना चाहिए वो हमें नहीं सुनाई दे रहा है। ना ही ऐसा फील हो रहा है कि बटन प्रेस करते ही ये कुछ फंक्शन करेंगे। टेम्परेचर कंट्रोल करने की जो ये रिंग है, ये प्रॉपर काम कर रही है। इसका हम बटन प्रेस कर रहे हैं, देखिए आवाज़ आ रही है इसके अंदर से। ये प्रॉपर तरीके से मूव भी कर रहा है। लूज़ है बट ये पूरा घूम रहा है। फैन का भी जो है ये भी घूम रहा है। इसके सेंटर का बटन जो है वो भी काम कर रहा है ना। इसकी पैकिंग हम देख रहे हैं, देखिए इसमें पीछे हम देख रहे हैं महिंद्रा का लोगो भी लगा हुआ है और महिंद्रा का ओरिजिनल पार्ट से है ये। इसका सॉकेट टेस्टेड है, आई ओके महिंद्रा ने अपनी तरफ से लिखा हुआ है जब इसको फिट करा होगा तो। इसमें जो डैमेज हुआ है, जैसे कि हम देख रहे हैं, ये काम नहीं कर रहा है इसका। जैसे ही मैं एसी टेम्परेचर का बटन दबा रहा हूँ रिंग वाला, तो ये प्लेट अंदर बाहर हो रही है। सॉकेट देखिए आप दिख रहा है, मैं इसको दबाता हूँ तो ये अंदर रहता है। इस एफएटीसी प्लेट के पैनल को हम समझें तो ये पूरा बॉडी फिटेड है। इसमें कहीं पर भी कोई भी स्क्रू नहीं दिया हुआ है। ये एक लॉकिंग सिस्टम पे है। हम पूरी तरीके से चारों तरफ से इसको गोल घुमा के देख चुके हैं, इसमें कहीं स्क्रू नहीं है। हमें इसे ओपन करना है तो सिर्फ इसके लॉक को ओपन करते हुए, हिलाते हुए। तो चलिए हम इसे ओपन करके देखते हैं कि इसके अंदर क्या डैमेज हुआ है और ये कैसे रिपेयर होगा। इसे ओपन करने के लिए कहीं पर भी कोई स्क्रू नहीं दिए गए हैं। सारे जगह पे प्लास्टिक के लॉक है, जिसे हमें बहुत ही आराम से धीरे से उठा कर इसे ओपन करना होगा। सो फाइनली ये ओपन हो गया है। तो आइए हम इसको देखते हैं कि इसके अंदर डैमेज क्या हुआ है। ओके, ये रहा इसका प्रॉब्लम। देखिए प्लेट यहाँ से ये डैमेज हो चुकी है। प्रेस होने से, हाई प्रेशर आने के कारण से ये उसके लॉक से टूट गई है, जिसके कारण से ये प्लेट अंदर की तरफ प्रेस हो रही है। ऊपर का भी बटन बहुत टूट चुका है, ये देख रहे हैं आप ऊपर की तरफ, ये भी डैमेज हुआ है। ये दो बटन प्रेस हो चुके हैं, प्रेस होने के कारण से टूट गए हैं, इसकी जगह छोड़ चुके हैं। ये वाला सही है, ये भी सही है। टोटल 4 नट पे टिकी हुई है प्लेट, लेकिन इसमें से 2 डैमेज हो गए हैं और 2 सही है। आई थिंक हम ये जो देख रहे हैं ये टेम्परेचर का सेंसर है, जो कि ऑटो मोड पे काम करता होगा। टेम्परेचर कम होने पर यह स्पीड को कम कर देता होगा फैन की। टेम्परेचर बढ़ जाने पर जिस रेट पे हमने सेट कर रखा है उस हिसाब से ये अकॉर्डिंगली फैन की स्पीड को बढ़ा देता होगा। तो ये उसका सेंसर है। इस सेंसर का सॉकेट जो कि प्लेट से कनेक्ट है, आइए हम इसे निकालते हैं ताकि ये इसका जो ढक्कन है इससे यूनिट से अलग हो जाए। सो आइए हम इसे अलग करते हैं और ये एक स्क्रू ड्राइवर के सहारे हम इसको पिन को बाहर खींचने की कर रहे हैं। बाहर निकालते हैं। हाँ, ये आसानी से निकल जाएगा। देखिए आप, इसमें लॉक नहीं दिया हुआ है, इसे हम धीरे धीरे ऊपर उठा रहे हैं और ये बाहर हो जाएगा। बहुत आसान, आराम से करना होगा। और देखिए ये अलग हो गया है, बहुत ही आराम से ये अलग हुआ है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। हम अब इसको अपने साइड में रख देते हैं। चलिए हम इसे अपने स्क्रू ड्राइवर की मदद से ओपन करते हैं। सिर्फ 2 ही नट है जिस पे प्लेट अभी टिकी हुई है, इसे हम रिमूव कर देते हैं। आइए हम इसे बाहर निकालते हैं। बहुत ही आराम से ये प्लेट बाहर आ गई है। देखिए आप,
सिर्फ उसी 2 स्क्रू पे ये प्लेट लगी हुई थी और देखिए इसमें कुछ भी डैमेज नहीं हुआ है। सारे बटन प्रॉपर दिख रहे हैं, हर एक चीज। इसके हम बैक साइड भी देखते हैं। बैक साइड पर भी हमें कोई भी डैमेज, किसी भी प्रकार का कोई डैमेज नहीं दिख रहा है। कोई भी तरीके से फिजिकली डैमेज नहीं हुआ है, सिर्फ इसका जो लॉक है वही ब्रेक हुए हुए हैं। सारे बटन काम कर रहे हैं। ओके गाइस, ये भी चेंज हो सकता है। इनकेस हम चाहेंगे तो ये चेंज हो जाएगा। तो अब हमें कुछ भी नहीं करना है। ये जो टूटी हुई है, बस इसको हमें फिट करना है प्रॉपर तरीके से। सो गाइस, इसको हम फेविक्विक से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। मैं जानता हूँ ये एक अच्छा आइडिया तो नहीं है, क्योंकि ये टिकेगा तो नहीं, बट फिर भी इसके बाद भी मैं इसमें सपोर्टिंग कुछ देता रहूँगा। अभी मैं वहाँ डायरेक्ट नहीं डालता हुआ फेविक्विक किसी के ऊपर डाल रहा हूँ। एक को तो चिपका दिया हमने, अब हम दूसरे को चिपकाने जा रहे हैं। आइए। ग्रेट, थोड़ा सा होल्ड हुआ है ये। अभी हम इसमें फेविक्विक लगाते हैं। ये तो हमने सिर्फ फेविक्विक से अटकाया है इसकी पोजीशन पर। मुझे नहीं लगता है कि ये इतना सपोर्टेड रहेगा। इसके लिए हमें कुछ और भी इसको सपोर्ट में देना होगा, ताकि ये जो नट का पॉइंट है ये यहाँ से वापस से ब्रेक ना हो। इसके लिए हमें कुछ ना कुछ वाइसर, किसी भी तरीके का, कोई रबड़ का या कोई एक सेम पीसीबी का वाइसर लगाना होगा। आई थिंक हमारे पास कुछ ऑप्शंस है। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि हम इसमें अब क्या लगाएंगे, कैसे इसको सपोर्ट देंगे। एक मिनट। ये ज़रूर काम में आ जाएगा हमारे, क्योंकि इसके अंदर वाइसर होते हैं। ये एल्यूमिनियम के अंदर यहाँ पे ये पिन के पीछे देखिए एक वाइसर दिख रहा है, रबड़ का दिख रहा है, और एक इसके अंदर भी रहता है। ट्राई करते हैं, इसको ओपन करते हैं। तो चलिए इन वाइसरों के थ्रू हम इसको सपोर्ट देते हैं।
वाइसर को हम पूरा नहीं लगाते हुए इसके टुकड़े लगाएंगे, छोटे छोटे टुकड़े, जैसे कि अब मैंने आपको दिखा रहा हूँ कि टुकड़े मैंने कर लिए हैं। इन टुकड़ों को हम इस प्लेट के अंदर जो हमने ज्वाइंट करा है उसके पास में गैप है, छोटी छोटी गैप है, उसमें पैक कर रहे हैं। देखिए मैंने वाइसर को यहाँ पे लगाया है, अभी सिर्फ मैंने इसे रखा है, ये इसने पूरा प्रॉपर जगह को फिल कर लिया है। अब मैं इसमें फेविक्विक डालूंगा और इसको जोड़ूंगा। सेम ऐसा ही पॉइंट जो हमारे पास है ऊपर वाले पॉइंट में भी है, वहां पर भी हमने इसको ज्वाइंट करा है। अब इसकी गैप में हम इसको वाइसर को डालेंगे और इसमें फेविक्विक से इसको जोड़ देंगे। ये पूरी तरीके से एक दूसरे प्लेट से सपोर्ट हो जाएगा। तो चलिए इन बची हुई खाली जगहों को भी बचे हुए टुकड़ों से फिल कर देते हैं और इस पर फेविक्विक लगा के इसको जोड़ देते हैं। वाइसर का ये टुकड़ा थोड़ा सा बड़ा पड़ रहा है जो कि इसकी खाली जगह में फिट नहीं हो रहा है। हम इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं, इसको थोड़ा सा तोड़ते हैं। इसको तोड़ने के लिए मैं इस प्लायर का सहायता ले रहा हूँ। मुझे इसको जरा सा टुकड़ा तोड़ना है जी। ये देखिए, ये मैंने इसका टुकड़ा निकाल दिया है और ये अब छोटा हो चुका है। चलिए हम इसको वापस से इसमें फिट करते हैं। सो गाइस, ये फिट हो गया है इस खाली जगह पर। अब हम इसमें फेविक्विक से इसको चिपका कर कंप्लीटली यहीं पर इसको फिट कर देंगे। सो फेविक्विक सूख गया है, तो देखिए आप इसकी पैकिंग, ये दिख रहा है ब्लैक कलर का जो मैंने इसमें पैकिंग लगा रखी है, दोनों तरफ से देखिए बिल्कुल प्रॉपर है, कहीं पर भी कोई भी ऐसी गैप रह नहीं गई इसके अंदर। इसने इसको बहुत अच्छे से सपोर्ट दे दिया है, काफ़ी ये मजबूत बन चुका है। तो चलिए दूसरे पॉइंट को भी हम इसी तरीके से फिल करके उसको मजबूत कर देते हैं। आई थिंक हमें इसे चेक करना चाहिए कि ये प्रॉपर हुआ है कि नहीं। तो हम इस स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको उठा के देखते हैं कि हमने जो इसको सपोर्ट दिया है वो इसको प्रॉपर मिला है या नहीं। तो ये इसके अंदर आ तो गया है बिल्कुल, ये देखिए उठ के देखिए, मैंने इसे उठाया है और ये प्रॉपर तरीके से उठ रहा है। मतलब हमने जो इसमें फेविक्विक लगाया है, जो इसको सपोर्ट दिया है, वो इतना मजबूत है कि इसमें इसको स्क्रू को ये सपोर्ट दे देगा। दूसरी तरफ भी हम देख रहे हैं, दोनों तरफ से इसको प्रॉपर सपोर्ट मिल चुका है। फेविक्विक ने अपना अच्छा काम करा है। सो चलिए हम इसको फिट करके देखते हैं कि अब इसमें फिट हो रहा है या नहीं। सो गाइस, इसके हमने नट कस दिए हैं। कुछ नट अभी भी इसके लूज़ हैं, जिसको हम थोड़ा सा कस देते हैं जिससे इसकी फंक्शनिंग प्रॉपर हो जाएगी। ये हो चुकी है पूरी। ये आता है थर्माकोल, ब्लैक थर्माकोल का फॉर्म है जिस पे किसी भी प्रकार का कोई हीट वो नहीं होगा, इफेक्ट नहीं डालेगा। इसके हम इतने छोटे छोटे से टुकड़े करके उसको एक प्रॉपर तरीके से बना चुके हैं।
ये तो गाइस हमारा ये पूरे तरीके से रेडी हो गया है। एक एक फंक्शन प्रॉपर काम कर रहे हैं, कहीं पर भी कोई फिटिंग का कोई इशू नहीं आया हुआ है। हर एक चीज़ प्रॉपर हो चुकी है इसकी। देख रहे हैं पहले ये बाहर निकल रहा था, अब मेरे दबाने के बाद भी ये बाहर नहीं निकल रहा है। क्या ये ख़राब हो गया था यार, मतलब अंदर टूट गया था। आपने नहीं करा होगा ना, किसने करा होगा? तो इसको घर पे रिपेयर कर लिया। घर पे रिपेयर करा? हाँ चेक कर लेंगे इसको। बस रिपेयर क्या करा है, अंदर की प्लेट टूट गई थी प्रेशर के कारण। लगा के चेक कर लेंगे। इकोनॉमिक मोड भी ऑन हो गया है, ऑफ भी हो गया है, ऑटो मोड वापस ऑन हो गया है। और हमारे आगे कर लीजिए सर, 2 मिनट रुको सर, सर बैठने दीजिए। इसी कर लो ना, चालू में वीडियो बना रहे हैं। बस 2 मिनट सर, 2 मिनट। इसके अलाइनमेंट की रिपोर्ट है। ठीक है ठीक है, निकाल लो सर। बिल्कुल।